हेलो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ डिप्लोमा इन एनिमल हस्बेंड्री एंट्रेंस टेस्ट, जिसका शॉर्ट नाम है दहेज। इसके बारे में पूरी जानकारी जो कि एमपीओ द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। आपको एक बात बता दूँ वीडियो शुरू करने से पहले कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि इस एग्ज़ाम को देने के लिए हमारे पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, हमारी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, एज लिमिट क्या होनी चाहिए, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा। एग्जाम पैटर्न रहेगा तो इस क्वेश्चन किस टाइप करेंगे, कौन से विषय से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो सारी जानकारी। तो वीडियो के साथ बने रहिए, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल जाएगी डिप्लोमा इन एनिमल हस्बेंड्री एंट्रेंस टेस्ट, जिसका शॉर्ट नाम है दहेज। तो उसके बारे में पूरी जानकारी, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए, या तो ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए, या ट्वेल्थ क्लास रनिंग होनी चाहिए आपकी। ट्वेल्थ क्लास पास आउट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और ट्वेल्थ क्लास जिसकी रनिंग चल रही है अभी, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, अब इसके लिए एज लिमिट देख लेते हैं। देखिए, एज लिमिट आपकी जो 31 दिसंबर इस साल का, यानी कि इस ईयर का जो 31 दिसंबर है, उसके पहले आपकी एज 17 साल की हो जानी चाहिए, यानी कि 17 साल की हो जानी चाहिए। और एज लिमिट यानी किससे ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए, तो आपके 28 साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। हालांकि एक अच्छी बात यह है कि 5 ईयर्स का रिलैक्सेबल अप, मतलब यदि आपके 28 साल से ऊपर भी है, और अगर आप SC ST या OBC में आते हैं, आप वुमेन है, तो आपको 5 साल की अपर एज की लिमिट की जो छूट मिलती है इस पर। लेकिन आपकी एज लिमिट 17 ईयर से नीचे नहीं होना चाहिए। चलिए अब और देख लेते हैं इसके बारे में क्या चाहिए, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, एग्ज़ाम किस टाइप के क्वेश्चन पूछ जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। अब देखिए, इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो जनरल के लिए तो 400 है, और जो SC ST OBC और PWD है उनके लिए 200 फीस है इसकी एग्ज़ाम फी, यानी कि जो फॉर्म फिल एग्ज़ाम फीस है वो 200 रुपये है SC ST OBC और PWD के लिए, और जनरल के लिए 400। चलिए और देख लेते हैं। अब एग्ज़ाम सेंटर, इसका एग्ज़ाम सेंटर रहेंगे 4 एग्ज़ाम सेंटर: भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर। आप अपने पास का एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर सकते हैं, आपकी आपकी मनपसंद के अनुसार, या तो भोपाल चूज़ कर सकते हैं, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, कोई सा भी। अब इसके जो MP दहेज जो एग्ज़ाम पैटर्न है ये देख लेते हैं। तो आपको बता दूँ, इसका एग्ज़ाम ड्यूरेशन रहेगा 2 घंटे का। कितने घंटे का? 2 घंटे का एग्ज़ाम ड्यूरेशन रहेगा इसका। और अब और जानकारी देख लेते हैं इसके बारे में। इसमें आप आपको एक एक उत्सुकता हो रही कि क्वेश्चन किस टाइप करेंगे, तो आपको बता दूं, जो क्वेश्चन रहेगा वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, यानी कि MCQ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, और इंग्लिश हिंदी दोनों में आएंगे। आप किसी के लिए भी, किसी भी टाइप के भी पढ़कर अपना आंसर चूज़ कर सकते हैं। और मार्किंग स्कीम, यानी मार्किंग स्कीम क्या रहेगी, मार्किंग स्कीम तो एक एक करेक्ट आंसर के लिए 1 मार्क्स दिया जाएगा। और एक और अच्छी बात है इसमें कि किसी टाइप की नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी किसी टाइप की नेगेटिव मार्किंग आपके द्वारा नहीं, अगर आपने नेगेटिव या कोई क्वेश्चन किया और गलत हो गया तो कोई नो नेगेटिव मार्किंग मार्किंग है इसमें। चलिए और देख लेते हैं। देखिए, अब सब्जेक्ट सब्जेक्ट यानी कि कौन कौन से सब्जेक्ट में से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आपको बता दूं टोटल क्वेश्चंस इसमें 100 रहेंगे। फिजिक्स से पूछे जाएंगे 40 क्वेश्चन, केमिस्ट्री से पूछे जाएंगे 40 क्वेश्चन, और जनरल नॉलेज से पूछे जाएंगे 20 क्वेश्चन। और हर पर क्वेश्चन के लिए 1 मार्क्स से रहेगा अगर आपने सही किया, तो नेगेटिव मार्किंग तो ही नहीं इसमें। तो आपको ध्यान रखना है, फिजिक्स केमिस्ट्री पर फोकस करना है और जनरल नॉलेज पर। लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री ज़्यादा क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। अब इसके लिए इम्पोर्ट डॉक्यूमेंट्स क्या होने चाहिए जब फॉर्म फिल करने जाए आप, तो आपको बता दूं कि जो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है आपका वो होना चाहिए, उस पर आपके साइन होने चाहिए। क्लास 10th या क्लास 12th की मार्कशीट होना चाहिए। अगर 12th मार्कशीट, अब अगर आपकी 12th रनिंग है तो आपकी 10th की मार्कशीट अप्लाई कर सकते हैं। और SC ST OBC के लिए कास्ट सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड है, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास। चलिए और देख लेते हैं। अब ऑनलाइन एप्लीकेशन कब आते हैं इसके, तो चौथे वीक में, यानी 4th वीक ऑफ मार्च में आ जाते हैं। यानी कि अभी तो 2018 की बात कर रहा हूँ मैं, लेकिन कोई सा भी साल हो उसमें चौथे वीक में इसके एग्ज़ाम फिल डेट आ जाती है। अब लास्ट डेट कब होती है, तो 1st वीक ऑफ अप्रैल की 2018 की। ये तो 2018 की बात है, लेकिन हर साल 1st वीक ऑफ अप्रैल की लास्ट डेट रहती है इसकी। कोई सी भी डेट हो फर्स्ट वीक की, वो लास्ट डेट रहती है। और 4th वीक ऑफ मार्च के एग्ज़ाम यानी फॉर्म फिल डेट आ जाती है, कोई से भी साल हो चौथे चौथे वीक में आ जाती है मार्च की। और एडमिट कार्ड ए वीक बिफोर एग्जामिनेशन, MP डेट 2018 एग्ज़ाम डेट 6 मई 2018, यानी जो एडमिट कार्ड है वो एग्जामिनेशन के एक सप्ताह पहला आ जाता है।
इस एग्ज़ाम के जैसे कि आपकी एग्ज़ाम यदि कभी भी हो तो उसके एक सप्ताह पहले आपका जो एडमिट कार्ड है वो आ जाएगा। और जो एग्ज़ाम डेट है वो मई के लगभग होती है। ये मैंने 2018 का बताया आपको, 6 मई 2018 को होने वाली है अभी तो। लेकिन जो कभी भी होती है तो मई के आसपास ही होती है इसकी एग्ज़ाम। और डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट, रिजल्ट इसका डिक्लेयर होता है लास्ट वीक ऑफ मई में। लाइक लास्ट वीक में जो मई होएगा, मई होता है, उसमें इसका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है।